जी। तो कैसे हो आप सब, मेरा नाम है जॉर्डन और आज हम बात करने वाले हैं इंस्टाग्राम की दुनिया के बारे में। अरे बाप रे, ऐसा मत करो मेरी जान, लाइफ में कुछ अच्छा करो यार। मुझे लगता है कि इंस्टाग्राम इंसानों ने बनाया ही नहीं। इंस्टाग्राम को किसी साइंटिस्ट ने एक्सपेरिमेंट के लिए बनाया होगा, क्योंकि नॉर्मल लाइफ में इंसान ऐसा बिहेव कर ही नहीं सकता है। अभी कुछ दिन पहले की बात है, मैंने सोचा इंस्टाग्राम पे 10 मिनट रील देख लेता हूँ और देखते देखते इंस्टाग्राम से वो 10 मिनट ऐसे गायब हुए जैसे सरकारी दफ्तर में फाइल गायब हो जाती है ना, वैसे।